जापान में एक ट्रेन 35 सेकंड लेट हो गई। उसके बाद जो हुआ सुनकर आपका दिमाग घूम जाएगा। देखो होता क्या है, हमारे यहाँ ट्रेन 1 घंटे 2 घंटे 3 घंटे या कभी कभी 4 घंटे भी लेट हो जाती है और इसमें हम लोग कुछ करते भी नहीं, क्योंकि सभी जानते हैं हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। लेकिन जापान में ऐसा नहीं होता, क्योंकि जापान रेलवे लोगों का हर मिनट कीमती मानती है। लेकिन फिर एक ट्रेन टोक्यो से ओसाका जा रही थी और पूरे 35 सेकंड लेट थी। 35 सेकंड बहुत होते हैं ये। फिर क्या, ट्रेन के सारे मेंबर पैसेंजर से सॉरी बोलते हैं और इतना ही नहीं, टिकट भी रिफंड कर देते हैं। इसलिए जापान 2025 में नहीं 2050 में जी रहा है। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना।